नमस्कार, मैं नवल किशोर न्यूरोथेरेपिस्ट। अगर आपकी जानकारी में कोई ऐसा व्यक्ति है जिसकी कानों में लगातार आवाज आ रही है, सीटी की आवाज आ रही है, झींगुर की आवाज आ रही है, किसी के घसीटने की आवाज आ रही है या कोई साउंड लगातार उनको परेशान कर रहा है, जैसे घंटी के बजने की आवाज आ रही है, तो ये वीडियो उन लोगों तक जरूर शेयर करें। करना क्या है, सिंपल टेक्निक है। आपने ऊपर से नीचे यानी कि कान जहां पर खत्म होता है वहां पर अंगूठा सीधे रखिए और 34 बार 34 टाइम्स आपने रब करना है। 34 टाइम्स यानी कि 34 बार ऊपर से नीचे रब करना है। पहले लेफ्ट में करना है और तुरंत राइट में कान के नीचे करना है। 34 बार आपने करना है। 34 बार आपने करना है। ध्यान ये रहना है, ये 35 नहीं होना चाहिए, ये 33 नहीं होना चाहिए और आधे मिनट के गैप में आप इसे दोबारा रिपीट करिए। यानी कि 34 बार लेफ्ट में ऊपर से नीचे और 34 बार राइट में ऊपर से नीचे और आधे मिनट के बाद फिर इसे रिपीट करिए। यानी कि 3 बार आधे आधे मिनट के गैप में 34 बार लेफ्ट में 34 बार राइट में आपने करना है या उस व्यक्ति को यह जानकारी देनी है। और इस जानकारी की मदद से ये सुबह दोपहर शाम करिए, सुबह दोपहर शाम करिए। 3 दिन के अंदर अंदर उनके कानों की इस समस्या का उनको फर्क आएगा, उनको इसमें अंतर नजर आएगा। और कैसा फीडबैक है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को अधिकतम लोगों को शेयर करिए क्योंकि इस बीमारी को हम टेनिटस की समस्या कहते हैं। टेनिटस आज लोगों को बहुत ज्यादा गंभीर रूप से परेशान कर रही है, खासतौर से युवाओं को कर रही है। अगर इस तरह की कोई अन्य समस्या आपको परेशान कर रही है और आप जड़ से उसका समाधान चाहते हैं तो नीचे दिए गए इस नंबर पर कॉल कर एसएमएस कर व्हाट्सएप कर हमारे साथ जुड़ें। न्यूरोथेरेपी से अपनी इस समस्या का समाधान जड़ से पाएं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।